हेलो स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है जॉन केट्स की लिखी हुई पोएम अ थिंग ऑफ ब्यूटी। लेकिन पोएम स्टार्ट करने से पहले लेट्स नो अबाउट द पोएट। जॉन केट्स वाज अ ब्रिटिश रोमांटिक पोएट and he was trained to be a surgeon, but he decided to devote his life to poetry, and he has the power to delight the reader. So, the sentence like a thing of beauty is a joy forever. This sentence is a famous quote also. Now, hard words used in this poem. The first word is bor. It means a pleasant place in the shade under a tree. Morrow, every morning or next morning, next day. Reading, it means weaving, किसी चीज को बुनना या गूंथना. Band, a narrow strip. Band आपको वैसे ही पता होगा. Bind, tie और attach, किसी चीज से बांधना. Despondence, it means disappointment. Inhuman, against human values. Dearth, it means lack or shortage. Nature's, qualities. Pall, cover or covering. Dark, here the meaning of dark is sadness. Sprouting, producing or developing. Rills means small streams. Covert, it means shelter of bushes. Brake, here the spelling of brake is B-R-A-K-E. तो बेटे ये ब्रेक वो नहीं है कि साइकिल या स्कूटर की या बाइक की या कार की ब्रेक. यहाँ पे ब्रेक का मतलब है थिक मास ऑफ फर्न. जैसे फर्न है तो उनका एक छोटा सा झुंड, एक ग्रुप. Sprinkling, it means scattered. Muskrose, that is wild rose. Blooms, it means flowering. Blooms का मतलब है खिलना. Grandeur, glory or magnificence. Dooms, ruins. And the last hard word is brink. It means edge or you can say corner. Corner होता है किनारा जो क्या, that is brink. Now let's start the poem. A thing of beauty is a joy forever. Its loveliness increases. It will never pass into nothingness. In these lines, the poet says that a thing of beauty is a constant source of joy. Its beauty keeps on increasing and it never fades away. ऐसा नहीं होता कि ब्यूटीफुल थिंग्स जो है वो हमेशा हमें खुशी देती है और इसकी जो लवलीनेस है वो हमेशा टाइम के साथ इंक्रीज होती है. और कभी भी एक ब्यूटीफुल थिंग जो है वो डीवैल्यूड नहीं होती, उसकी वैल्यू कभी भी खत्म नहीं होती. बट विल कीप अ बॉर क्वाइट फॉर अस एंड अ स्लीप फुल ऑफ स्वीट ड्रीम्स. इट प्रोवाइड्स अस ए प्लीजेंट शेल्टर. ए क्वाइट बॉर फॉर अस. बॉर ऑलरेडी आपको मीनिंग बताया है. ए प्लीजेंट शेडी प्लेस अंडर ए ट्री. तो इट विल कीप अ बॉर क्वाइट फॉर अस एंड ए स्लीप full of sweet dreams and health and quiet breathing. So it gives us peace and a sleep full of sweet dreams. And we are bound to the beauties of the earth. तो ये ब्यूटी अर्थ की जो नेचर की जो ब्यूटी है इसी की वजह से हम इस अर्थ के साथ, अर्थ इज ऑल्सो ब्यूटीफुल, तो इस अर्थ की ब्यूटी की वजह से ही हम इसके साथ जुड़े हुए हैं. Therefore, so on every morrow, it means every morning, हर सुबह, are we reading a flowery band to bind us to the earth. कहता हर रोज हम अपने तरफ से कोशिश करते हैं. We read होता है बुनना, किसी चीज की बुनाई करना, गूंथना. ए फ्लारी बैंड टू बाइंड अस टू द अर्थ. कहते एक ऐसे फ्लारी बैंड को बनाते हैं जिसकी वजह से हम इस अर्थ के साथ जुड़े रहें. Spite of despondence of inhuman dearth of noble natures of the glooming days of all the unhealthy and over darkened ways. The spite of despondence, no doubt there is much despondence, there is much disappointment in the world, there is lack of human values, there is lack of noble natures, noble qualities. कहता हर चीज की कमी है यहाँ पे जो है. वर्ल्ड में जो है जैसे ह्यूमन वैल्यूज जो है वो खत्म होती जा रही है और नोबल नेचर्स की कमी है. वी हैव सम सैड डेज आल्सो. कहता हमारे दिन जो है इस वजह से शायद जो है वो काफी सैड भी है. अब ऑल द अनहेल्दी एंड ओवर डार्कन वेज. कहता ये सब चीजें जो है वो क्या करती है, दे मेक अवर लाइफ ग्लूमी. कहता इसकी वजह से हमारी लाइफ जो है वो काफी सैड हो जाती है
अनहेल्दी फील करते हैं, ओवर डार्कन हो जाती है लाइफ. मेड फॉर अवर सर्चिंग, यस इन स्पाइट ऑफ ऑल, कहते हैं नो डाउट इन स्पाइट ऑफ ऑल दिस some shape of beauty moves away the path. But when we sigh beautiful things, कहते हैं beautiful things को कोई shape, कोई beauty जो है, जब कोई beautiful thing हमारे सामने आती है, it moves away the cover from the cover of sadness from the from our hearts, from our spirits. कहते हैं ये sadness का जो cover है, ये sad feelings का जो cover है, वो हमारे heart से जो है वो remove हो जाता है. Such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady moon. The nature is very beautiful, and all the beautiful things are of nature. They are a boon for humanity. कहते हैं सारी beautiful things जो है वो हमारे लिए एक वरदान है. अब नेचर की ब्यूटीफुल जैसे आप इसमें ले सकते हो सन, मून, ट्रीज ओल्ड एंड यंग, ये पुराने या नए जितने भी ट्री है, स्प्राउटिंग ए शेडी बून, कहते हैं ये स्प्राउट होके डेवलप होके वो हमें एक छायादार जो है प्लेस देते हैं, जो कि लाइक ए बून, वो हमारे लिए एक वरदान की तरह है. फॉर सिंपल शीप, कहते हैं नॉट ओनली फॉर अस बट फॉर एनिमल्स आल्सो, कहते हैं ये छायादार पेड़ जो है ये सिर्फ ह्यूमन बीइंग्स के लिए नहीं बल्कि एनिमल्स के लिए भी जो है वो उनको भी जो है कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं. एंड सच आर डैफोडिल्स, कहता है सी द ब्यूटीज ऑफ डैफोडिल्स, कहता है यहाँ तक डैफोडिल्स फ्लावर की बात है. डैफोडिल्स जो है विद द ग्रीन वर्ल्ड दे लिव इन, कहते हैं द ब्लूम इन द ग्रीन सराउंडिंग, वो बिल्कुल ग्रीन सराउंडिंग में खिलते हैं. एंड क्लियर रिल्स, कहते हैं सी द ब्यूटीज ऑफ स्मॉल स्ट्रीम्स, इन स्मॉल स्ट्रीम्स की जिनका वाटर बहुत क्लियर, कहते हैं सी देम दैट फॉर देमसेल्फ ए कूलिंग कवर्ट मेक अगेंस्ट द हॉट सीजन, कहते हैं ये क्या करती है, दी फॉर देमसेल्फ ए कूलिंग कवर्ट, कहते हैं खुद के लिए जो है थिकेट्स का एक कवर्ट, एक कूलिंग प्लेस जो है वो डेवलप कर लेती हैं अगेंस्ट द हॉट सीजन, ताकि गर्मी से वो खुद को बचा सके, खुद को कूल रख सके. द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, मिड इट मीन्स इन द मिड ऑफ द फॉरेस्ट, कहता फॉरेस्ट के बिल्कुल बीच में, मिड में, ब्रेक रिच विद ए स्प्रिंकलिंग ऑफ फेयर मस्ट क्रॉस ब्लूम्स, कहता दिस मिड फॉरेस्ट ब्रेक, मिड फॉरेस्ट में जो थिकेट्स हैं, जो फर्न के छोटी छोटी जो झाड़ियां बनी हुई है, दे आर रिच, दे आर मोर ब्यूटीफुल विद द रोजेस, विद द वाइल्ड रोजेस विच ब्लूम्स देयर, विच स्कैटर्ड देयर, वहां पे बिखरे हुए खिले हुए जो वाइल्ड रोजेस है उनकी वजह से उन ब्रेक्स की या उन झाड़ियों की जो ब्यूटी है वो और ज्यादा इंक्रीज हो जाती है. एंड सच टू इज द ग्रैंडर ऑफ द डूम वी हैव इमेजिन्ड फॉर द माइटी डेड, all lovely tales that we have heard or read. The beauties of nature, these beauties are endless, हमेशा increase होती है, endless है, and they are lovelier, they are beautiful than all the lovely tales we have heard or read. कहता है जितने भी beautiful tales हमने सुनी है, पढ़ी है, ये नेचर की जो ब्यूटी है उन सब टेल्स से ज्यादा अच्छी है. And this magnificence and beauty surpass grandeur of the dooms that we have imagined for our mighty dead forefathers. कहते हैं इवन तक कि नेचर की ब्यूटी जो है वो सरपास करती है, सरपास होता है किसी चीज को जो है किसी चीज से बढ़ के होना, इस सरपास द ग्रैंडर ऑफ द डूम, कहता है जो ग्लोरी हमने डूम्स डे पे अपने माइटी डेड के लिए हम इमेजिन करते हैं, ये नेचर की ब्यूटी जो है उसको सरपास करती है. An endless fountain of immortal drink, कहते these the nature is an endless fountain, कहते nature जो एक endless fountain की तरह से है, और fountain किसका है, immortal drink का, it means nectar का fountain है, pouring unto us from the heavens brink, and it pours into our hearts an immortal drink from the heavens brink, और ये स्वर्ग के किनारे से हमारे हार्ट में जो है इस नेक्टर को जो है वो उड़ेल देता है, हमारे हार्ट में इसे डाल देता है. स्टूडेंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू द थीम ऑफ दिस पोएम, और जहां तक इस पोएम की थीम की बात करते हैं तो इसकी जो वेरी फर्स्ट लाइन है, अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज ए जॉय फॉर एवर, दिस कंटेन्स द मैसेज, ये मैसेज को कंटेन करती है जो कि पोएट हमें देना चाहता है. He was a worshipper of beauty, और उसके लिए ब्यूटी जो थी that is truth, ब्यूटी का मतलब उसके लिए ट्रूथ है. और थिंग ऑफ ब्यूटी जो है it gave us constant joy and beauty never fades,
एंड नॉर इज इट एवर डिवैल्यूड, इसकी वैल्यू भी कभी खत्म नहीं हो सकती, ये कभी भी जो है इट नेवर पास इनटू नथिंगनेस। एंड व्हेन वी आर फुल ऑफ सोरो एंड सफरिंग, कभी भी हम बहुत ज्यादा निराश हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं, तो कोई ब्यूटीफुल थिंग जो है वो हमें हमारे रेस्क्यू के लिए, हमें बचाने के लिए जो है सामने आती है। एंड इट रिमूव्स द पॉल ऑफ सैडनेस, पॉल ऑफ सोरो, कवर ऑफ सोरो फ्रॉम अवर हार्ट्स, हमारे हार्ट से वो सैडनेस जो है रिमूव हो जाती है, एंड वी फील हैप्पी। So beauty is a boon for us. This one is the theme of this poem. Now students, see the poetic devices used in this poem. सबसे पहले तो बेटे इसमें जो है there is balance in each sentence of the poem. Poem के हर sentence में balance है, तो consistency in rhyme scheme and line length also. Line length इसकी proper है, इसकी rhyme scheme जो है there is consistency A B A B. This one is the rhyme scheme of the poem. Now first poetic device is hyperbole. Hyperbole यहाँ पे किसी चीज को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के जो है प्रेजेंट किया जाए, that is hyperbole. Endless fountain, इस यहाँ पे जो है पोएट ने जो है हाइपरबोल का यूज किया, एक फाउंटेन जिसका कि कोई एंड नहीं है. Okay, metaphor is used in bore quiet, pall from our dark spirits, sweet dreams, endless fountain of immortal drink, and wreathing flowery bands. In these lines, the poet has used metaphor. Next one is alliteration, and all of you know about this. यहाँ पे किसी भी consonant sound की repetition होती है. See here, noble natures. There is repetition of n sound. Consonant की repetition है बेटे यहाँ पे. Band to band. Again there is repetition of b sound. Cooling covered. Okay, so alliteration is used in these three lines. Next is imagery. The image is used by the poet in this poem. Flowery band, shady boon, daffodils. In green world image is used to present the forest. Daffodil is used to present the beauty of nature. Shady boon, कोई भी छायादार जगह. Flowery band, beauty of nature, due to which we are bound to this earth. Endless fountain of immortal drink. Clear rills, it means small stream, cooling covered, and grandeur of dooms. These are the images or imagery used in this poem. And the next one is symbol. The poet has taken the symbol of simple sheep. Next is gloomy days, it means sad days, unhealthy and over darkened ways. These symbols are used to increase the beauty of the nature. Yes, with this poem, with this your poem is complete. Now thanks for watching the video, and students, if you like it, please press the like button and also subscribe and share it.